हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनू और आज मैं बताने वाला हूं कि कीपैड मोबाइल का चार्जिंग जैक कैसे लगाया जाता है। दोस्तों, इस वीडियो में एकदम आसान तरीके से चार्जिंग जैक लगा के दिखाने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करके जाना। तो सबसे पहले हीट मशीन को 400 पर रख के और हल्का सा पेस्ट लगा के हीट देंगे। और आयरन पिघल जाने पर चिमटी से हल्के हाथों से चार्जिंग जैक को उठा लेंगे। इसके बाद रबड़ या कपड़े की सहायता से पेस्ट को अच्छी तरह से साफ कर लेंगे। फिर हीट मशीन को 400 पर रख के और सर्किट के नीचे से हीट देंगे और रांगा या आयरन पिघल जाने पर चार्जिंग जैक को रखकर अच्छी तरह से बैठा देंगे। और कुछ समय के लिए सर्किट को ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि सर्किट अच्छी तरह से ठंडा हो जाए। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके ही जाएं।